ठहरिए जनाब, आज मैं आपको ऐसा यूनिक एंड फनी फैक्ट बताने वाला हूँ जिसे जानने के बाद आप तो दोस्तों सोचने समझने वाली बात है। जब आप अपनी सड़कों पे गलियों में मटक रहे होते हो या फिर गर्मियों में छत पर लेटकर आसमान की तरफ देख के खुजा रहे होते हो, तो आपने एरोप्लेन को तो जरूर ही देखा होगा। और एरोप्लेन देखने से पहले आप बता देते हो कि एरोप्लेन आ रहा है। वो कैसे? उसकी आवाज़ सुन के। तो दोस्तों इतनी आवाज़ होती क्यों है? क्या उसके इंजन में तेल की कमी है या फिर क्या है? कहाँ से वो आवाज़ होती है, क्यों होती है? और जब आपको इतनी सुनाई दे रही है तो अंदर अंदर बैठे हुए यात्रियों की तो फट जाती होगी कान की नस। समझो दोस्तों, उड़ते हुए हवाई जहाज की आपको आवाज़ इसलिए ज़्यादा आती है क्योंकि वो हवा को चीरता हुआ बड़ी रफ्तार से आगे बढ़ रहा होता है। मगर अंदर बैठे हुए साथियों को भी आवाज़ आती है, पर बहुत थोड़ी सी, क्योंकि एरोप्लेन एक आइसोलेटेड सिस्टम होता है जिसमें कुछ भी चीज़ अंदर बाहर नहीं हो पाती। यदि आप इस वीडियो में 500 लाइक कर देते हैं तो हम आपको बहुत ही अच्छी डिटेल्ड वीडियो बना के दे सकते हैं। और कमेंट में अपनी प्यारी सी स्माइल जरूर छोड़िएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग।